जो इंसान किसी दूसरे इंसान की बुराई उसकी गैर मौजूदगी में करता है, अल्लाह उसको दो अजाब देते हैं। सबसे पहला अजाब ये होता है, वो सारा वक्त गुस्से की हालत में रहेगा। अल्लाह सारी जिंदगी उसको कोई ना कोई गम लगा कर रखेंगे। मेरी इस बात को याद रखना। और एक मामला उसके साथ होगा, वो क्या कि जैसे ही जिसकी बुराई करेगा ना कोई इंसान, जैसे ये इंसान उसके सामने आएगा, अल्लाह का एक आसमानी निजाम चलता है। अल्लाह अपने उस बंदे को कहेगा, ये तेरा खैरख्वाह नहीं है। आपको समझ में नहीं आएगी, यार ये मुझे क्यों नहीं अच्छा लग रहा। आप उससे मिलेंगे, बात करेंगे, आपको समझ ही नहीं आएगी ये क्यों नहीं मुझे अच्छा लग रहा। और इसके अलावा जो गीबत करेगा वो वैसे ही अपनी सारी की सारी नेकियां जो है उसके हवाले कर देगा।